जो डिफरेंट है पर क्रिएट करना चाह रहे हैं एक ऐसी चीज जिसे म्यूजिक में काफी जुगलबंदी होती है. तो वी आर ट्राइंग अ फूड जुगलबंदी. तो वी गोना हैव टू अमेजिंग शेफ्स. आई थिंक दे आर रेडी. सो लेट्स डू दिस. लेट्स इनवाइट देम ऑन द स्टेज. दे आर बोथ स्टार शेफ्स एंड लेट्स वेलकम. So let's welcome Chef Tejas and Chef Abhishek. Let's put a round of applause, guys. They're here especially for World Food India for teaching us two recipes, and that's quite a start. That's quite a rocking start by Chef Abhishek. And this is going to be very interesting because both are from different hotels. काफी टक्कर होने वाली है यहाँ पे. Hopefully, मजा आएगा. काफी मजा आएगा. So chefs, what do you feel about World Food India? Such a big platform, so many people are here. How do you feel about World Food India as a fest? So firstly, I would like to thank everybody and the entire forum of World Food India. The opportunity that India is getting out of this is humongous. It is an amazing platform to showcase what India is to the world. With the kind of people who have come in over these past 3 days, it's an amazing experience. Thank you, and we should keep doing this thing very regularly. Absolutely. I also think that this is a fabulous platform for all of us to come together, taste some amazing food from India, and talk about it. So that's absolutely one thing that is to look forward for. Cool. So now that we have these two chefs together, I was just getting there. We have two handsome chefs together. Should we check with them if they're married? Yeah, of course we're married. Yeah. Oh, we are married. He answered for both of them. He's like, I'm no he married. No tension. Only your married. I think I'm the only one in this whole fraternity who's left. We have to help Saransh out on that, so we have to take care of that as well. We are doing that. I plug myself in every session. But post these 3 days, he's going to get a lot of proposals. Yeah, I hope so. At least that is the deal that we had when I was hosting this festival. I was like, it better be worth it. Yeah, absolutely. The chickens should do the music. Yeah, oh, the sly jokes coming out of there. But okay, we're talking about jugalbandi here. Right. So is there a dish that you both are going to create together, or is the same dish you're going to create differently? So what we thought about this event was to create a dish that talks about both of us. तो हम सोच रहे थे कि क्या बनाएं. इंडियन क्यूजीन की इतनी वर्सिटैलिटी है, कोई उसका सीमा नहीं है. सो वी आर थिंकिंग टू क्रिएट सम मेमोरीज. फॉर्चुनेटली जब हम दोनों ने इस इवेंट के बारे में बात करने के लिए शुरुआत करी, तो हमको ये रियलाइज़ हुआ कि हम दोनों ने राजस्थान में काम किया हुआ है. और राजस्थान में काम करना मतलब आपका कनेक्शन फूड के साथ बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि खाने की कोई सीमा नहीं है. राजस्थान का जो खाना है वो एकदम वाह मतलब आउटस्टैंडिंग लाजवाब खाना है. एंड दी काइंड ऑफ इंग्रेडिएंट्स विच आर यूज इन राजस्थान आर वेरी वर्सेटाइल. वहाँ सब तरह के मौसम होते हैं. वहाँ पर रेगिस्तान है, यहाँ जंगल, यहाँ टाइगर रिजर्व. तो राजस्थान एक ऐसी जगह है जहाँ पर बहुत सारी चीज़ों का मेल होता है, और इसलिए हमने सोचा कि क्यों ना हम एक डिश बनाए जो नेचर को डिपिक्ट करती है. सो आई लाइक नेचर. आई लाइक टू यू नो बी विद नेचर, बी इन द नेचर. दैट्स व्हाट आई लाइक एज अ पास्ट टाइम. सो या टाइगर फॉरेस्ट इज वन of great interest to me. So yeah, Ranthambore was the college. So Rajasthan ek common factor tha. Dusra common factor tha Ranthambore. So hum baat kar rahe the ki hum kya interpret kare. So humne socha why not we create a dish called Ranthambore, which is from our memories. Kyunki khana hamari yaadon se juda hai. Yaadon se hamara khana juda hai. Jab hum baat karte ki hum falani jagah pe falane logo ke saath humne falana khana khaya, to bahut hi yaadein hamari taza ho jati hai. तो आज जो हम आपको सामने बनाने की कोशिश कर रहे हैं, दिखा रहे हैं, दैट इज कॉल्ड रणथंभौर. तो एक फॉरेस्ट एरिया है जो हम डिपिक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं प्लेट पे, विद ऑल दी एडिबल इंडियन इंग्रेडिएंट्स, और थोड़ा उसमें इंडियन फ्लेवर का भी स्वाद होगा. तो द डिश इज कॉल्ड रणथंभौर. वी कैन कुक इट दिस नाउ. आई थिंक वी शुड गेट गोइंग ऑलरेडी. सो जस्ट टू स्टार्ट ऑफ विद, ही इज गोना बी मेकिंग अ मशरूम सॉस. अ मशरूम इज समथिंग व्हिच इज फाउंड इन अबंडेंस इन द फॉरेस्ट. So mushroom is definitely one of the ingredients. I am going to be making something which is very traditional to Rajasthan, which is a gatta. So, sabne gatte ke baare mein suna hoga, gatta kadi.
दैट इज आवर कनेक्शन फ्रॉम राजस्थान एंड टू रत्नम. सो किसी को जो गट्टा पसंद है ऑडियंस में है, किसी को जो गट्टा पसंद है काफी हार्ड नॉट वेरी हाई सपोर्टर्स हैं इसके लिए. तो स्टार्ट करते हैं. मैं एक बनाऊंगा मशरूम सॉस, जिसके लिए हमने मार्केट से जो भी सीजनल मशरूम्स मिल रहे हैं हमने उसका इस्तेमाल किया है. तो स्टार्ट करेंगे थोड़ा बटर के साथ. इसमें मेरे पास बटन मशरूम है, शिताके मशरूम है, सेप्स मशरूम्स है. तो बेसिकली जो भी हमको मिल जाए आसानी से, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड डिश नहीं है, सिर्फ फ्लेवर्स का ध्यान रखना है. यहाँ पर मैं बना रहा हूँ गट्टा. सो गट्टे में मैंने एक मसाला तैयार किया है. पहले तो मैंने बेसन लिया, उसमें डाला मैंने सौंफ, जीरा, कुटा हुआ धनिया, लाल मिर्च, हींग और हल्का सा कुकिंग सोडा. मैंने आगे डाला थोड़ा सा लहसुन, इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा. जब खाने में मक्खन पड़ता है, जीरा पड़ता है और थोड़ा सा लहसुन पड़ता है तो उसका स्वाद ही एकदम अलग हो जाता है ना. बिल्कुल सही कहा. और ये मैं अब डाल रहा हूँ दही. दही गट्टे को अंदर से मुलायम रखेगा, सॉफ्ट रखेगा, इसको सख्त नहीं करेगा. और जो सोडा है उसकी एरेशन की वजह से गट्टा सॉफ्ट और लाइट हो जाएगा. डालेंगे हम थोड़े से मशरूम. आप चाहें तो जैसे मर्जी काट सकते हैं, उसका कोई रूल नहीं है. किचन में एक सबसे बड़ी बात होती है कि अगर आप खाना बना रहे हैं तो आप दिल से बना रहे हैं. रूल्स होते हैं खाना बनाने के लिए, बट अगर आप उसको जैसे चाहें इस्तेमाल करें इंग्रेडिएंट के हिसाब से, आप उसको अपने हिसाब से बेंड कर सकते हैं. तो खाना स्वादिष्ट बनना चाहिए. दैट्स द बेसिक प्रिंसिपल ऑफ फूड. हाउ यू डू इट, I mean, there could be a way to go from A to Z or A to B, but the bottom line is you should create tasty food. So, अब इसमें मैंने डाला शिताके मशरूम. इसमें डालेंगे थोड़े से इनोकी मशरूम. तो अभी जो गट्टा है, this is going to be golden. यह पीले रंग का होगा, लेकिन हम इसमें डालेंगे एक फूड कलर जो कि कहते हैं चारकोल. क्या सबने चारकोल के बारे में सुना है? डज एनीबडी नो अबाउट कुकिंग चारकोल? इट्स राइट अवे विद मी. इट्स कॉल्ड एज एक्टिवेटेड चारकोल. सो दिस चारकोल इज मेड फ्रॉम कोकोनट फाइबर. इट्स कुक्ड एट 600 डिग्रीज एंड इट इज मेड इनटू अ पाउडर एंड इट इज वेरी मच एडिबल. इट्स लाइक ईटिंग फॉसिल. हम जब कुछ दिन पहले बात कर रहे थे तो हमने सोचा कि चारकोल का इस्तेमाल किया जाए या नहीं किया जाए, बट आई वॉज नॉट वेरी कन्विंस्ड बिकॉज मेरा पर्सनल फेवरेट नहीं है. बट जब मैंने तेजस से बात करी और इसने मुझे विश्वास दिलाया कि जब हम डालेंगे और जो उसका टेस्ट आएगा दैट वुड बी फैंटास्टिक. तो दैट्स द फन ऑफ जुगलबंदी, दैट यू हैव टू ट्रस्ट ऑन ईच अदर जब आप खाना बना रहे हो. तो इसमें मैंने अभी तीन तरह के मशरूम डाले हैं. अब मैं इसमें सेप्स मशरूम डालूंगा. I put some oil in the gatta. तो आप देख रहे हैं ये जो पीले रंग का डो था यह हो गया काला. एकदम रंग ही बदल दिया पूरा. हमने आप पानी चढ़ा रखा है गट्टे को बॉईल करने के लिए. जब तक मेरे मशरूम्स बन रहे हैं मैं अपनी दूसरी रेसिपी पे जाऊंगा. आई विल स्टार्ट अप विद द अनदर रेसिपी. तो इसका बहुत ही एक क्रिटिकल एलिमेंट है. हम लेंगे एक पैन. पैन में डालेंगे पानी. ओह, शेफ तेजस ने ऑलरेडी मेरा पानी इस्तेमाल कर लिया. अब मैं नाप के लाया था रेसिपी के साथ, उन्होंने ऑलरेडी ख़त्म कर दिया उसको. बट कोई बात नहीं, उसको हम एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे. हम बॉयल करेंगे पानी थोड़ा सा. ये मैं बनाने जा रहा हूँ एक लेमन जेल, जो कि बहुत ही खूबसूरत सा एलिमेंट होगा इस डिश का. तो इसको हमको बहुत ही सिंपल तीन चीज़ें चाहिए. हमको चाहिए इसमें पानी, इसमें चाहिए हमको शुगर
और इसमें हम यूज़ करेंगे अगर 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 जेलेटिन का एक सब्स्टिट्यूट होता है जो कि वेजिटेरियन होता है और बहुत ही बढ़िया टेक्सचर और कंसिस्टेंसी देता है वो डिश को। यहाँ मेरा पानी बॉयल हो रहा है और यहाँ पे हमारे मशरूम्स भी तैयार होने वाले हैं। इसमें डालेंगे हम लास्ट वैरायटी का मशरूम जो कि ऑयस्टर मशरूम्स कहते हैं, मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाता है, और थोड़ा सा बटर। ये जो गड्ढे हमारे तैयार हो गए हम इसे अब उबालेंगे पानी में। ध्यान रखना है कि गड्ढे आप आसानी से डालें एंड इसको 4 या 5 मिनट तक उबालें ताकि वो सॉफ्ट रहे अंदर से। इसमें मैं ले रहा हूँ इक्वल क्वांटिटीज ऑफ शुगर एंड वाटर, वो बहुत ज़रूरी है नापना क्वांटिटी। ठीक है पानी की? हाँ पानी की क्वान्टिटी एकदम ठीक है शायद, ज़्यादा तो नहीं ले लिया तो वक्त ही बताएगा आपको। कुकिंग थोड़ा सा अंदाजे से भी होता है, थोड़ा सा मैं इसको एक स्टर दूंगा, ये थोड़ा बॉईल होगा। और जो गट्टे में मैंने मसाले डाले थे वो क्या मैंने आपको बताया, इसमें जीरा, अजवाइन, कीवी, धनिया, मिर्च और थोड़ा सा सौंफ। ये गट्टे के पानी में इसमें मैं थोड़ा सा डालूंगा हरी मिर्ची थोड़ा से तीखेपन के लिए। और इसमें डालेंगे थोड़े से धनिया के रूट्स। तो जनरली धनिया जब हम घर में यूज़ करते हैं उसके जो जड़े हैं उसको फेंक देते हैं, और बहुत सारे लोग ये नहीं जानते कि हम उन जड़ों को यूज़ कर सकते हैं सूप बनाने में। इसका इतना बढ़िया स्वाद होता है, आप इसको किसी भी चीज़ में डालें और इसका जो स्वाद होता है वो लाजवाब होता है। इट्स रियली वेरी टेस्टी एंड रियली वेरी नाइस। तो घर में जो सामान इस्तेमाल होता है उसको फेंकना नहीं चाहिए। देखो ये गड्ढे अब ऊपर आ गए, दे स्टार्टेड टू कुक एंड दे आर कमिंग ऑन टॉप नाउ। It's also something which is similar to Italian cuisine where they make gnocchi. So gnocchi is something which is also boiled. So the way to test a good gnocchi is you put it in the water and allow it to boil. It floats on top. And that's when you come to know that the gatta or the gnocchi is cooked for that matter. Yeah, I'm making mushroom sauce. But this one recipe, you can remove two things from this recipe. If in this recipe थोड़ा सा पानी डालूं और उसको आधा घंटा बॉईल करके स्ट्रेन करूं तो वो मेरा बन जाएगा मशरूम स्टॉक यानी कि मशरूम सूप। और दूसरा अगर मैं इसको थोड़ा सा पानी डाल के थोड़ा सा आरा रूट या कॉर्नफ्लोर डाल के थिक कर दूं तो वो मेरा बन जाएगा मशरूम रागू जो कि मैं स्टीम राइस के साथ भी खा सकता हूँ। तो एक रेसिपी से तीन चीज़ें, ये हो गई कॉन्टिनेंटल रेसिपी। तैयार है, वी विल रेस्ट दिस। इसको थोड़ी देर हम ठंडा करेंगे, इसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। तो मशरूम्स की तैयार है, हम इनको निकाल लेंगे एक पैन में और फिर हम इसको ब्लेंड करेंगे। तो हम एक ब्लेंड करेंगे ये अच्छा सा थिक पेस्ट बन जाए। सर मेरा पानी भी बॉयल हो गया है, अब इसमें हम डालेंगे अगर अगर। अगर अगर तकरीबन 10 ग्राम 1:10 का रेशियो होता है जनरली। तो अगर आप 100 ml पानी इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसका 1/10 आप उसमें अगर अगर डालेंगे। एक चीज आपको हमेशा ध्यान रखनी है, जब भी आप अगर अगर डालें यू हैव टू विस्क, बिकॉज इफ यू डोंट विस्क इट विल बी लंपी। जब तक तेल आता है हम शुरू करेंगे हमारी पालक की सब्जी या पालक कड़ी।
पानी चला गया, चीनी चली गई, अगर अगर चला गया और हमने विस्क भी कर दिया। अब हम इसको हीट से निकालेंगे। मेरे पास यहाँ फ्रेश नींबू का रस है विच इज लाइम जूस, तो हम इसमें लाइम जूस डालेंगे। लाइम जूस हम लास्ट में इसलिए डाल रहे हैं, नहीं तो नींबू जो है खट्टा हो जाता है, इसलिए एक चम्मच नींबू डालेंगे इसमें थोड़ा सा और, और फिर हम इसको रख देंगे थोड़ा रेस्टिंग के लिए। थोड़ा तेल लिया पालक के लिए। ये बहुत ही सिंपल तरीका है बनाने का। पहले हमने पालक को ब्लांच किया है और फिर उसकी प्यूरे करी है। सो दिस विल फॉर्म वन ऑफ द बेसिस ऑफ द डिश अलॉन्ग विद द मशरूम सॉस। वन टिप, जब भी आप कोई भी हरे पत्ते जब बॉईल करते हो तो उसे जब निकालते हो तो उसको हमेशा ठंडे पानी में, पुट इट इन आइस कोल्ड वाटर, इसकी वजह से उसका कलर ग्रीन रहेगा। अगर आप सवाल नहीं पूछेंगे तो फिर मैं सवाल पूछूंगा। सो इट गो इनटू योर कोर्ट देन। ओके, तो हमने डाला लहसुन और जीरा, हम डालेंगे इसमें प्याज। खुशबू तो बहुत ही बढ़िया आ रही है। इंडियन खाने की यही खूबी है, एक एक इंग्रेडिएंट ऐसा खुशबू देता है कि बस पूछो मत। और जितनी कम चीज़ें रखो ना उतना खाना स्वादिष्ट होता है। जैसे कि इसमें अब बस पांच चीज़ें, पालक है, जीरा है, प्याज है और लहसुन है, और अब इसमें कुछ नहीं रखा। तो जब तक ये अगली चीज़ तैयार हो रही है, हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट पे, जो कि है क्रम। जैसा कि बताया हमने कि हम रणथंभौर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो रणथंभौर में सॉइल होता है, क्रम्स होते हैं जब आप चलते हैं, तो हम उसका एक इंटरप्रिटेशन बनाएंगे। उसके लिए हम लेंगे कड़ी पत्ता। किसी को पता है कड़ी पत्ता का दूसरा नाम क्या है? कोई भी? कड़ी पत्ता को हम मीठे नीम के पत्ते भी कहते हैं, ठीक है। बहुत लोग कड़ी पत्ते को मीठे नीम के पत्तों से जानते हैं। तो वो हम पहला अपना चीज लेंगे, हम डालेंगे कड़ी पत्ते के थोड़े से क्रम। कड़ी पत्ते को हमने फ्राई किया है, उसके बाद फिर हमने हाथ से उसको क्रम किया है। दूसरा, ये थोड़ा सा मिस्सी रोटी बच गया था पिछली रात को, तो हमने वो इस्तेमाल कर रहे हैं, तो वो ड्राई हो गया था मिस्सी रोटी, उसका भी हमने चूरा बना लिया है, तो वो भी हम अपने इस सॉइल में डालेंगे। ये हम डालेंगे पालक, थोड़े से कड़ी पत्ते, थोड़ा सा चॉप पार्सले, तो आप बोलोगे पार्सले इज नॉट एन इंडियन इंग्रेडिएंट। द रीजन वी आर यूजिंग इट हियर इज बिकॉज इट विल गिव यू वॉल्यूम, गिव योर बॉडी टू योर क्रम्स। फिर हम यूज करेंगे थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स। इसमें मैं पैंको ब्रेड क्रम इस्तेमाल कर रहा हूँ, बट आप चाहे तो घर में जो बची हुई ब्रेड होती है उसका भी आप चूरा बना के आप उसमें यूज कर सकते हैं। थोड़ा सा पिस्ता पाउडर। सो पिस्ता की वजह से इसमें एक नटीनेस आई, इट गिव अ डिफरेंट टेक्सचर टू योर सॉइल और द क्रम। और डालेंगे हम इसमें थोड़ा सा कोकम पाउडर। कोकम को हमने Does anybody know what is कोकम? Sorry. Anybody, what is कोकम? क्या किसी को पता है कोकम क्या चीज है? कहीं से तो आवाज आई। कोकम इज फ्रॉम द मैंगोस्टीन फैमिली। Everybody knows what's a मैंगोस्टीन now. We get it in Khan market. You know, yes, what to say? Okay, so कोकम belongs to the family of मैंगोस्टीन. Actually a peel.
peel off a fruit which is sun-dried, and there are different varieties of kokum. You get a Kerala kokum, which is smoked. You get a Goan kokum, which is what we are ideally using in this dish, right? Wow. Yeah. Exactly. But you see, थोड़ा सा क्रम जो है हमारा तैयार हो गया है. इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा करी लीफ का ऑयल. करी लीफ का ऑयल बनाने के लिए इक्वल क्वांटिटी ऑफ करी लीफ और ऑयल उसको ब्लेंड करके हमने स्ट्रेन कर लिया, तो इट बिकम्स अ करी लीफ ऑयल. बहुत थोड़ा सा डालेंगे, थोड़ा सा नमक और मेरे पास यह है फिलो शीट जो हमको पैकेट में मिलता है. आप कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं. उस पर हमने हल्का सा बटर लगाया और उसको हमने बेक कर दिया है. थोड़ा सा फिलो शीट. ये पालक की सब्जी तैयार है. अगर तेल गर्म हो गया तो हम गट्टे को फ्राई करेंगे. और टेस्ट है. एक बार पैन में से खाने का ना मजा ही अलग होता है. वाह वाह, ये आप लोगों को टेस्ट करने को जरूर मिलेगा. थोड़ा सा और ले लेता हूँ पैन में से. उसके बाद बचे या ना बचे, उसके बाद बचे या ना बचे वो अलग स्टोरी है. बट पैन में जब हम उंगली मारते हैं घर में, मदर जब हमारी खाना बनाती है, जब उसमें उंगली मारते हैं, तो उसका चखने का जो मज़ा होता है, वो जो मोमेंट होता है, वो किसी भी प्लेटेड डिश या बुफे के खाने से बहुत बहुत आगे होता है. तो हम एक बार अब चेक करेंगे कि हमारे मशरूम जो हमने ब्लेंड करने के लिए दिए थे तो कैसे लग रहे हैं. Very nice smoky flavor.